अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम आलू अंडे की भुजिया बना रहे हैं और बिल्कुल आसान तरीके से बना रहे हैं। वो बिल्कुल आपको इंशाल्लाह ताला बनाने में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। बस आप इसका तरीक़ाकार समझ लें। बस एक जग ले लेंगे जिसके अंदर मशीन में हमने इसको करना है। ताज़ी मेथी है, थोड़ी सी बस इतनी सी लेनी है, बस लेके इसमें काट के डाल देंगे साथ। टमाटर 2-3 दाने, छोटे हैं तो 3 दाने, बड़े हैं तो 2 दाने वो डाल देंगे। एक प्याज छोटा, कच्चा प्याज भी डालना है, कोई मुश्किल नहीं है और बहुत आसान तरीका है ये 6-7 दाने हरी मिर्च के हैं और ये अदरक है। लहसुन नहीं डलेगा इसमें, अदरक डलेगा बस। और ये 50 ग्राम दही है, समझ लें कि 4 छोटी चम्मच। थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसमें। अंडे भी 2 डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बहुत कम खर्चा है, बहुत अच्छा बनेगा, बहुत ज़्यादा। आप देखना। आलू जो है ये हमने काट लिए हैं, ये बिल्कुल ऐसे छोटे चॉप कर लिए हैं। पहले भी जो है एक मेरी रेसिपी आई हुई है, वो चिकन के साथ है, वो आलू अंडे की, वो चिकन की भुजिया बनाई थी। ये आलू अंडे की खाली भुजिया है और ये बहुत मज़ेदार बनती है। जैसे कीमे की तरह इसको हमने पहले तैयार कर लिया है। उसके अंदर होता है आयरन और ये काला हो जाता है, इसको इसलिए पानी में डाल देंगे इसको फ़ौरन। आधा कप तेल डाल देंगे इसके अंदर, ऑयल। और ये ऑयल जो है हमारे तो हाथ ही नपे हुए होते हैं, इसलिए हम ज़्यादा बरते नहीं बरते, इसमें डाल लेते हैं। ये आधा कप जो है ना ये तेल है, ये डाल दिया। इसके अंदर मसाला जो हमने बनाया था, बिल्कुल आसान रेसिपी है, बहुत जल्दी तैयार होने वाली आसान रेसिपी है ये। मेरे देन के मुताबिक से आसान रेसिपी और हो ही नहीं सकती। वो जो मसाले आपको बताए थे, जब जग में सारे ग्राइंड कर लिए हैं, अब इसको इसके अंदर बुनाई करनी है। मेथी डाल दी है इसके अंदर, उससे इसका फ्लेवर चेंज हो गया, ग्रीन के ऊपर आ गई है। इस तरह चिकन भी कभी बनानी हो तो इसी तरह थोड़ी सी इतनी सी पालक डाली और चिकन को कर लिया तो ग्रीन कढ़ाई बन गई, ग्रीन सालन बना लिया, कुछ भी बना लिया तो फ्लेवर ग्रीन हो जाएगा, उसका जायका भी अलग अलग हो जाएगा। वो इसमें थोड़ी सी मेथी डाली है ताज़ी, इसमें सूखी मेथी नहीं डाली हमने। 1/4 चम्मच जो है हम डाल देंगे हल्दी का, 1 चम्मच जो है ये लाल मिर्च का, 1/4 चम्मच नमक का। नमक बाद में भी टेस्ट करके डाल सकते हैं। ये आलू गोलियां पानी से निकाली है, इसमें डाल के बुनाई करेंगे साथ। जो ऑयल डाला था, ऑयल ऊपर आ गया है। हमारे खाने में जितना ऑयल हम डालेंगे उतना ऑयल हमें वापस चाहिए और ये इसकी निशानी है सही सालन की। आधा किलो आलू है ये, आधा किलो आलू है ये। 50 ग्राम दही, छोटे से 3 टमाटर, बड़े हो तो 2 टमाटर और 1 प्याज और इतना सा अदरक। बस लहसुन इसमें नहीं डलेगा, ना डालेंगे हम। और ये 2 अंडे, इनको फेंट के इसके अंदर डाल देंगे। बुनाई हो गई है आलू की, तेल ऊपर आ गया, नीचे लगना शुरू हो गया है। इसकी निशानी भी मैंने आपको बताई दी है। ये अभी गर्म उबलता हुआ पानी डाल रहे हैं इसके अंदर। सादा ठंडा पानी डाल देंगे तो आलू के जो है पकने के बजाय कड़क हो जाएंगे सारे।
और इसके अंदर जो मसाला होता है वो भी दोबारा ज़िंदा हो जाता है, दोबारा सख्त हो जाता है, कड़क हो जाता है। और थोड़ी बहुत जो कसर होगी इस पानी के अंदर नरम हो जाएंगे, बिल्कुल मुलायम हो जाएंगे। घड़ी में मैं टाइम देख रहा हूँ, मुश्किल से 10 मिनट हो गए, 10 मिनट में ये तैयार है सालन में। ये 2 अंडे फेंटे थे, ये इसके अंदर थोड़े थोड़े करके मिला देंगे। जीरा और काली मिर्चें डालेंगे, 2 चीज़ें, तीसरी चीज़ नहीं डलेगी कोई भी। बस ये आधी चम्मच जीरा और आधी चम्मच जो है ना कोई जो हमें ना काली मिर्च की, ये दोनों मिला के 1 चम्मच हो गई है। ये ऊपर डाल देंगे दम पे। अभी हमने दम लगा दिया है, तो इसको 10 मिनट का दम लगाएंगे खाली। और धनिया इसमें डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे इसमें।